अपनी बेदारी का सबूत दिया करें। नारे का भरपूर जो आपने खाले के कायनात का नाम बुलंद है। नाराए तकबीर, नाराए रिसालत, नाराए हैदरी। अलकरम खुदा किसी को जब औजे कमाल देता है तो उसे दरे बतूल की चौकट पे डाल देता है, और जो आदमी को परखना हो तो या अली मदद कहो, ये वो अमल है जो शजरे खंगाल देता है। या बना रहे हैदरी, फख्र ज़ाकिरीन, कब्र ज़ाकिरीन, कारी अल कसाइद, शायर आल इमरान, बैर उल मसाइद, सफीर बिला वज़ा, जनाब यासर गफार कौसर रावलपिंडी, गुजारिश करूंगा मेंबर पाक पर तशरीफ फरमा हो, अपने शीरी अंदाज में आरफ आखर के तौर पर आज की मजलिस से खता फरमा। اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى أبيه في هذه الساعة وفي كل ساعة من ساعات الليل والنهار وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا تسكنه وارزقته عنه وتمتعه فيها طويلا يا رب محمد وآل محمد صلی علی محمد و آل محمد واجل فرجا آل محمد صلوات خاندان تصیر سے رضی اللہ صلی علی مجمع کافی ہے کافی تعداد وچ صدات المؤمنین حسین بادشاہ دے ماتمی آزادار میرے شیعہ سنی بھائی تشریف فرماؤ تہاڈی صلوات دی آواز تہاڈی تعداد دے شاہ نشان نہیں कोशिश करके खानदान इसमत तहारत से जितनी बुलंद आवाज पढ़ सको उतने बुलंद सलवा। अपने मरहूमी बिलखसूस बानियान मजलिस दे तमाम मरहूमीन दे दर्जात की बुलंदी वास्ते भी बावाज़े बुलंद सलवा। सरकार कायम आले मोहम्मद हुज्जत खुदा दे आमद और सलामती वास्ते सलवात ही का पढ़ो रल के बआवाज़े बुलंद। अल्हम्दुलिल्लाह हमेशा दी तरह पढ़े लिखे जीरक और मुकद्दस समात रखने ले चेहरे मेरे सामने तशरीफ फरमा। एक लम्हा थोड़ा जाया ना करा, एक खूबसूरत शेर तो नौकरी का आगाज कर रहा इस एतमाद नाल के मेरे सामने जितने शरफात तशरीफ फरमाओ जदों ही तुहाडे चेहरियां की ज़ियारत दा शरफ हासिल होया। मैं जदों भी कोई अच्छी गल की है तुसां अज़ादारा ने मोमिनीन ने कदे मैं मायूस नहीं किया। अदब वाले घराने का जिक्र मैं अदब नाल जवाब हसीन जमाता की नज़र करन लगा। मैं इस कह रहा कि दीने इस्लाम का दीने इस्लाम का बस इतना सब गोशवारा है। बड़ी शुक्रिया सर। मैं ममनून हाँ उन्हें हलाली मवालियों का जिन्हें जुबान को हरकत दे के जिक्र पाक की जीनत इजाफा किया, क्योंकि अल्लाह के सोने हबीब का यह फरमान नहीं कि साडा जिक्र सुनो ना। अल्लाह के हबीब ने फरमाया कि अपनी महफिलों को अपनी मजलिसों को हमारे जिक्र से जीनत दो। ठीक है, तो जीनत ऐसे दी जाती है जैसे आप बोल के तईद करते हैं तो ऐसे जिक्र की जीनत में इजाफा हो जाता है। मालिक आपको सलामत रखे। मैं उन्हें मोमिन दी खामोशी तो भी परेशान नहीं, क्योंकि उन्हें खामोशी ही उन्हें तवज्जो की दलील है। ठीक है, बंदा वो ठीक नहीं जिसनों गल समझ ना आए तो इवें वाह वाह करे, तो जो चुप बैठे हो तो चुप की कसम है बंदा वो भी ठीक नहीं जिसनों गल समझ आओ जिसने तो जाकर आके भी ठीक है।
بیٹھے ہیں جی کوشش کریں کہ ذکر کی زینت میں آپ کے یہاں بیٹھنے سے اضافہ ہو جائے. ٹھیک ہے, میں بھی کوشش کروں گا کہ جتنی دیر پڑھوں خلوص سے پڑھوں. ٹھیک ہے, کوئی دور سے نہیں آیا, یہ رول پنڈی ہے اور یہ پرنس صاحب خان ہے. ٹھیک ہے, آپ کے گھر کا ذاکر ہوں, کوئی لمبی جوڑی گفتگو نہیں ہے, بس ایک شعر ہے اور اس کے بعد قصیدہ ہے. لیکن اب میں نے قصیدہ باہر تھا سی بڑے مشہور ہیں بڑے بڑے بڑا قصیدہ پڑھ لیا. ٹھیک ہے, یہ تو پھر گھر ہی پتہ لگ سی نا, اتنے تو جو ہوں ہوں یہ تو پھر گھر پتہ لگ جائے جی. تو میں کوشش کرتا جی خلوص نال تھوڑے کو دعا حاصل کرا. دین اسلام کا بس اتنا سا گوشوارہ ہے, چونکہ یہ ساڑیاں مجالس یہ ہیں درس آل محمد. ٹھیک ہے, ذاکر نو چاہیے, عالم نو چاہیے, وائز نو شاعر نو چاہیے کہ وہ ممبر رسول تے آ کے کوئی ایسی گل کرے کہ آنے والی نسلوں تک کچھ پیغام پہنچے. ٹھیک ہے, تو میں چونکہ مولوی نہیں, میرا کام تقریر کرنا نہیں, میں ایک شعر دے انداز وچ پیغام پہنچاؤ کی کوشش کرتا. اذان سن لیں. ایسا معجزہ ہے کہ جہاں 80 سال کا بزرگ 5 سال کے بچے کا کلاس فیلو ہے. چل کے جہاں نعرے کا جواب ہی نہیں دیتا, انہوں کا وقت موڈ تو ہے نہیں سننے کے وقت کی کریے. ٹھیک ہے, کوشش کرا کر کوئی اگر نعرہ آ کے کوئی شروعات آ کے تو اس میں عبادت سمجھ کے سارے ادا کیتا کرو. گوشوارہ میں ایک لفظ استعمال کیا ہے گوشوارہ, چونکہ 2-4 مجھے چھوٹے بچے نظر آ رہے ہیں تو ان کے لیے میں ذرا تھوڑی لفظ گوشوارہ صرف وضاحت کر دیتا ہوں بچوں کے لیے. ہفتے بعد, مہینے بعد, سال بعد کاروباری لوگ ایک فہرست بنانے, ایک لسٹ بناتے ہیں, ایک طرف نقصان لکھتے ہیں, ایک طرف فائدہ لکھتے ہیں. ٹھیک ہے بابا جی, اس لسٹ کو, اس فہرست کو کہا جاتا ہے گوشوارہ. ٹھیک ہے, چپ کر جو میں انگریزی چاہا مت انگریزی تو بول دو. ایک ایک طرف پروفٹ لکھتے ہیں, ایک طرف لاس لکھتے ہیں. ابھی بھی نہیں بولے ہیں, ہاں جی, ایک طرف پروفٹ, ایک طرف لاس, ایک طرف فائدہ, ایک طرف نقصان. ٹھیک ہے, اس لسٹ کو, اس فہرست کو کہتے ہیں گوشوارہ. ٹھیک ہے, میں انتظار میں ہوں آپ کی توجہ کا, آپ انتظار میں دوسرے مصرے کا. میں ایک مصرے میں سردار صاحب پورے دین اسلام کا گوشوارہ پڑھنے لگا. ٹھیک ہے, میں اسلام میں پورے دین میں حاصل کیا ہوا, نقصان کیا ہوا, ایک لائن میں میں پڑھ دوں گا. ایک پرانے ذاکر ہیں وادیان بھائی, ترے بندے ایسے ہوں گے مجلس جڑے ذاکر نو داد نہیں دیتے. ایک بندہ وہ جس نو گل سمجھ نہ آوے, اس ایک وہ جس نو گل پسند نہ آوے, تیسرا وہ ذاکر پٹتا رہے وہ بول دے. ٹھیک ہے, یہ ہم میں ویک سام میں توقع تو نہیں رکھتا کہ کسی کو گل سمجھ نہ آئے یا پسند نہ آئے. ٹھیک ہے, وہ جس نہیں نہ بولنا وہ بول دے ہی. ٹھیک ہے, ایک لائن تھی ویکنا ہے دین اسلام میں, شاہ صاحب کیا حاصل ہوا سید بادشاہ, کیا نقصان ہوا, کیا لاس, کیا پروفٹ, ایک لائن میں پڑھتا ہوں. میں کہہ رہا ہوں کہ دین اسلام کا, دین اسلام کا بس اتنا سا گوشوارہ ہے, علی نکال کے دیکھا تو سب خسارہ ہے. کیا کہنے, کیا کہنے, کتنا اچھا بولتے ہیں جی. ماشاء اللہ جی, جنت سے خوبصورت ماحول بن گیا. سبحان اللہ, اللہ اکبر, صدقے بسم اللہ کا اللہ سب سادات کی دعاؤں کا شکریہ. الحمد للہ جی, مجھے آپ نے احساس دلوایا کہ ذاکری کا تعلق دوروں آن نہیں, ذاکری کا تعلق ہے مالکا کی عطا نال, سادات کی دعا. ٹھیک ہے, ٹھیک ہے,
अगर तुसा दाग और दुआज कंजूसी नहीं की थी, तो मैं तुहान कसीदा उमें सुनाना जिमें बाहर असं पढ़ते हैं। ठीक है, तुम भी यही समझ के सुनो भाई मैं अज मुल्तान। ठीक है जी, ठीक है, सलामत रखे जी, बिस्मिल्लाह सलामत रहे, जहाँ रहे सलामत रहे जी, करीमे करबला के अजादारों से इस जिक्र की बहार है। ठीक है, कसीदा मैं तुम सुनावा जी, सकते हैं जल जाते हैं सरदार साहब, ये तंजिया मिसरा है, तंजिया फिक्र है, जल जाते हैं लेकिन आपका नौकर इसको अदब में पेश करेगा, पर जल जाते हैं इसको अदब में पढ़ेगा। अब अदब में ये कैसे पढ़ा जाता है ये मैंने आपको सुनाया, कोई औखी सौखी होके सलवात सुन ली, जो भी मद कुलत के पैगाम से जल जाते हैं। सदके जावा जी, सदके जावा, ऐसे ही सुनना चाहिए करीमे करबला के मातमियों को, ऐसे ही सुनना चाहिए जैसे आप हक अदा करें। सदके जावा, तुहाडे प्यार वास्ते, तुहाडी मोहब्बत वास्ते, जरा सैयद फकीर मातमी अजादार अजे तक नौकर नू दुआ नहीं दे सकया, उसकी दुआ वास्ते मिसरा फिर दोहरा रहा, मैं कह रहा हाँ, जो भी मद कुलत के पैगाम से जल जाते हैं, जो भी मद कुलत के पैगाम से जल जाते हैं, जो भी मद कुलत के पैगाम से जल जाते हैं, मन कुलत के पैगाम से जल जाते हैं। सच्चे बात करें, जो भी मन कुलत के, जरा बंदा इंतजार जे भाई मैं कोई छे वारी मेंबर ते हाथ मारा तो वो बोले, हाथ जोड़ के पहले उस बंदे को मैं माजर चाह रहा हूँ। ठीक है, आपने लफ्जों पे ही बोलना है, मैं कदे मेंबर ते हाथ नहीं मारिया, जाकिर नू चाहिए अकल नू हाथ मारे, मेंबर ते ना मारे। ठीक है, नहीं दरगौर करने दी है, जो भी मन कुंत के पैगाम से बाजी मजमा बड़ा खूबसूरत, मैं यकीन मौका में मेरी गल की कीमत मिलसी, मैं इखलास इस्तेमाल कर रहा आराम से, आराम से। ठीक है, जैसे भी अभी भी कुछ मोमिन बैठे हैं मुझे दाद नहीं दे रहे और बैठे हैं आराम से। ठीक है, मेरे प्यारे भाई हैं, सैयद होने के नाते मेरे सर का ताज है भाई दानिश बुखारी साहब, मुझे कहने लगे यासिर भाई कब तक पहुँच रहे हैं, मैंने कहा जी मैं कोशिश करता हूँ कि 3:30 तक मैं आ जाए। ठीक है, तो मुझे कहने लगे कि 3:30 तक आ जाएंगे, मैंने कहा 3:30 तक तो मैं आराम से आ जाऊंगा, आराम से, कोई मुश्किल लफ्ज़ जी, आसान लफ्ज़ ना, लेकिन मैं इतनी देर क्यों लाई है, ये हूँ मैं मिसरा आपसा तो फिर पता लगे बात करना है, जो भी मन कुंत के पैगाम से जल जाते हैं करें हाँ, जो भी मन कुंत के पैगाम से जल जाते हैं, जो भी मन कुंत के पैगाम से जल जाते हैं, बोझ की आग में हाँ, बोझ की आग में आराम से जल जाते हैं। मैं सब क्या कहने सरदार साहब, क्या कहने आपके मिसरा शुरू कर रहे जियो हरी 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 जमन जमन गली गली हरी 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 नगर नगर गली गली हरी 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 नारा भाई मिलके मिलके क्या कहने लुत्फ है जी, सदा वसदे रहो, सदा बादो शाद रहो, मालिक की जिक्र तुहाडियां नस्लां नूं नसीब फरमाए। मैं सच्चे जो भी मन कुंत के पैगाम से जल जाते हैं, समझना सीखेगा किससे कब सुर का ख्याल अच्छा सुना, अब लफ्जों का ख्याल सुर के ख्याल समेत पेश करो, मैं करे खुदा समझना सीखेगा, खुदा समझना मौलाई
ये हाथ सलामत रखे बाबुल हवाइज का सदका, मौला इन हाथों को किसी को लेने का मोहताज रखे। क्या माहौल है, क्या माहौल है, खुदा की कसम क्या माहौल है। आप सदा जिए, सदा सलामत रहे, ऐसे ही सुनना चाहिए। बाबुल हवाइज का सदका मालिक बानियाने मजलिस का ये फरफलूस है तमाम। एक मिसरा भी सुना दे, बिस्मिल्लाह सुना दूं? अच्छा चलें, बानी के हुक्म एक शेर भी सुना दूं, ठीक है। सरदार साहब पुराने जाकिर हैं ना, वो आदियान भाई सुनाना जाकिर वो है जरा बानी दी मने, ठीक है। मैं बानी की मानूंगा तब वो मेरी मानेगा, ठीक है, ठीक है। आप तो फिर यहाँ बैठ के लंगर करेंगे या घर चले जाएंगे, मुझे गाड़ी में तो वो छोड़ने आएंगे ना, ठीक है। तो उनका हुक्म है, मैं तमीज करता हूँ। अच्छा, इस शेर का जहाँ से सरदार साहब ये शेर गुजरता है ना, जहाँ से ये रास्ता है भैया, वो चूँकि मसाइब से होकर गुजरता है, इसलिए मैं पहले वजात करूँ कि मैं मसाइब नहीं पढ़ रहा, मैंने फजीलत का शेर पढ़ा, ठीक है, फजाइल पढ़ रहा। करीमे करबला ने 10 मुहर्रम को अपने सोने लानू हता दिचाया। अगर आप दाद दें तो जुमला तब्दील करता हूँ, अपने दौर के मोहम्मद ने अपने दौर के अली को, नहीं नहीं दाद थोड़ी अली, मैं फिर जुमला तब्दील करता हूँ, हर दौर के मोहम्मद ने हर दौर के अली को, ऐसे ऐसे बोल रहे हैं, ऐसे थोड़ा मुझे मैंने साथ देना होता नहीं, मैं सबके हर दौर के मोहम्मद ने हर दौर के अली को हाथों पर 10 मुहर्रम ऐसे फरमान लगे। असगर लाल मसाइब नहीं है, फजीलत है। असगर लाल, अगर आपका खून मैं आसमान पे फेंक दूं, कयामत तक बारिश नहीं आएगी, जमीन पे डाल दूं, कयामत तक कोई सब्जा नहीं उगेगा, कोई फसल नहीं उगेगी। शहजादे ने फरमाया, बाबा जान बेशक छोटा लेकिन हाँ ताली। आपका शुक्रिया जी, आपने मेरा साथ दिया। बाबा छोटा लेकिन हाँ था हाशमी, हाँ था अली। बाबा जान मेरा दिल चांदे, मखलूक खुदा ते रहम करिए। बाबा जान ना मेरा खून आसमान ते सटने ना जमीन ते, करीमे करबला नू पुत्र दी गल ते इतना प्यार आया, इतना प्यार आया, इतना प्यार आया। इमाम फरमाए असगर लाल ते